back to my vlog, which is quick trip with Heart, we'll never be words apart. Maybe in magazines, but you still be my star, baby. 'Cause in the dark, let me stay with you. In a can you just one night? I know about your life, but tell me. everyone. Welcome back to my vlog, which is quick trip with Lily. And today I'm going to show you a very beautiful place in Jharkhand. A very beautiful fall, waterfall. This is the upper part of the waterfall. ये मैंने ऊपर से शॉट किया। अब मैं आपको दिखाती हूँ क्लोजर व्यू ऑफ वाटरफॉल। अब हम लोग जा रहे हैं उसरी फॉल के पास और ये बहुत ही खूबसूरत जगह है और ये बहुत लोगों को पता भी नहीं होगा झारखंड में कहाँ पर है, लेकिन ये मेरे डियरेस्ट फूफा जी और फूफा जी कम जीजू ने पता लगाया और हम लोग यहाँ पर आए हैं और वो अभी आ रहे हैं। आपको दिखा, हाय जीजू। ही इज ऑल्सो डूइंग व्लॉगिंग, मतलब वो वीडियोस बना रहे हैं, वो बस नॉर्मली वीडियोस बना रहे हैं। और सबसे पहले आपको यहाँ का व्यू दिखाते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है, उसके बाद सबसे मिलवाते हैं। रुकिए, दिस इज सो ब्यूटीफुल, आई कांट इवन इमेजिन कि कितना ज़्यादा खूबसूरत है गाइस। हम देहरादून हम लोग जब गए थे तो हम लोग देखे थे शिखर फॉल, जो हम लोग गए थे वो भी बहुत ज़्यादा फेमस थी। और ये उसरी फॉल जो मैं अभी आई हूँ इतना खूबसूरत है और मैं पीछे पूरा फोटोशूट चल रहा है और इतना खूबसूरत है गाइस कि मैं वो क्या बताऊँ। सबसे पहले तो अब मैं बिल्कुल भी फ़ोन जस्टिस नहीं करेगा इतने सुंदर फॉल को कैप्चर करने के लिए, लेकिन आप जब यहाँ विजिट करोगे तो आपको अच्छा लगेगा। बहुत ज़्यादा नोन प्लेस नहीं है, मेरे को तो लगता है झारखंड में ही बहुत लोगों को नहीं पता होगा इस फॉल के बारे में, बिकॉज बिल्कुल कोई क्राउड है ही नहीं, क्योंकि यहाँ लोगों को पता ही नहीं है इस फॉल के बारे में। लेकिन आपको मेरे व्लॉग के थ्रू जरूर पता चल गया कि उसकी फॉल भी एक यहाँ पे है। कितना ज़्यादा खूबसूरत है ये वाटरफॉल, आपको एक बार तो विजिट जरूर करना चाहिए। पीछे देख सकते हो कि फॉल कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल है। ऐसे तो मैंने आपके लिए शॉट्स बना लिया है इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल फॉल का। यहाँ पे भी बहुत कम लोगों को पता है इस फॉल के बारे में, तो अगर आप झारखंड विजिट करते हो तो इस फॉल में ज़रूर आना, बिकॉज दिस इज़ वेरी ब्यूटीफुल। और यहाँ कोई टिकट नहीं है, कोई चार्जेस नहीं है और कोरोना के टाइम भी आप आ सकते हो, बिकॉज यहाँ पे क्राउड ही नहीं है। और क्राउड नहीं है तो आप यहाँ पे ज़रूर आ सकते हो और ये काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल प्लेस है और यहाँ पे आके टाइम स्पेंड कर सकते हो। पिकनिक स्पॉट एक तरीके का बहुत अच्छा पिकनिक स्पॉट है, तो आप यहाँ पर आके पिकनिक बना सकते हो, एंजॉय कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। पूरी ग्रीनरी है यहाँ पे, बस हरा हरा, मतलब इफ़ यू आर नेचर लवर देन दिस प्लेस बिलोंग्स फॉर यू गाइस। मतलब ये प्लेस आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा है, मतलब ये बहुत खूबसूरत और बहुत शानदार जगह है। और यहाँ पे अब मैं जा रही हूँ थोड़ा एंजॉय करने, शांति से पीसफुल टाइम में, तो अपने फैमिली के साथ एंजॉय करने के लिए। यू गाइस फॉर डे में Let me stay with you. bye the beautiful waterfall. Just one night. I know about your Hey life, cutie pie. but tell me, guess we still have time. I can't stop और आपको अगर मेरा ब्लॉग पसंद आया होगा तो तुम अगर लाइक शेयर सब्सक्राइब करो मेरे चैनल। और इस जगह पे अगर आप झारखंड में आते हो, कुछ ज़्यादा स्पीड नहीं, थोड़ा नॉर्मली बोलिए स्वीट। हाँ अगर आप झारखंड आते हो इस जगह पे आप हाँ प्लीज ऐसे गंदगी मत फैलाओ यार, बहुत ज़्यादा ही गंदा है। जगह है तो गंदगी ना ही फैलाए। और आप झारखंड आते हो और आपको वाटरफॉल एंजॉय करने का शौक हो तो आप इस जगह पे आ सकते हो। दिस इज नॉट अ नॉन प्लेस, तो बहुत लोगों को नहीं पता है, लेकिन मेरे ब्लॉग के थ्रू आप लोगों को पता चल गया। तो आप यहाँ पे आइए और इस जगह को बहुत इंजॉय कीजिए। मतलब लास्ट 10 बजे तक आ जाइए। ठीक है 10 बजे आएंगे, खाना वाना का सब खरीद के सामान लाएंगे, बस फिर ऐसे हाँ 2 गाड़ी से आएंगे हम लोग। ठीक है अपना डेग तो आप लोग इधर ही रहते हैं हमेशा? बस हमेशा यहीं। मेरा नाम हुआ परमेश्वर मुर्मू। ठीक है घर बगले में। ठीक है हमेशा इन लोग अगर नहीं रहते हो, लेकिन हम यहाँ तैयार रहें। ठीक है हमारा काम है। ठीक है चलिए लकड़ी वगैरह जो श्योर
ये बता रहे हैं इस चीज़ को कि अगर आप यहाँ पे आते हो तो यहाँ पे तो खाने का सामान अवेलेबल नहीं है, तो आपने खुद से लेकर आ सकते हो, खुद से कुक करके खा सकते हो। हाँ, वो कुक कर सकते हैं आपके लिए, वो यहाँ पे रहते हैं हर वक्त। आपको बस अपना मटेरियल लाना है, यूटेंसिल्स लाना है, बाकी सब वो करेंगे। हाँ, पार्टी के लिए परफेक्ट प्लेस। चला जाए। Finally we are going back. It's a very short trip. This was a little short and very beautiful trip. तो यहाँ शुरू हो चुका है हम लोग सभी का फोटो शूट, बिकॉज इतनी खूबसूरत जगह है तो फोटो शूट तो बनता ही है, और जहाँ इतनी सारी लड़कियाँ हो तो वहाँ तो फोटो शूट तो ऑब्वियसली होनी ही होनी है। मतलब ये हम लोग वाटरफॉल से निकल चुके हैं, बट रास्ता इतना खूबसूरत लगा कि हम लोग रुक कर वहाँ पे फोटो शूट करवा रहे थे, और मैंने आपके लिए प्यारे प्यारे से सीन्स को कैप्चर कर लिया है। तो और एक काफी खूबसूरत प्लेस है यहाँ पे, तो फोटो शूट खत्म ही नहीं हो रहा है, यहाँ पे रील्स फोटो शूट सब कुछ हो रहा है, और इतना मजेदार है ना, इधर कहीं भी टर्न करके आपको सुंदर मिलेगा। Your life, but tell me 'cause we still have time. I can't tell again, I do, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment. I think of you every moment. I can't tell again, I do, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment. There's nobody else. There's nobody else. You have my heart, we'll never be words apart. Maybe in magazines, but you still be my star, baby. 'Cause in the dark, you can't see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm stick it out till the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my